60,000 रुपए के प्राइस पर 60,000 रुपए। आज देखिए पीसी बिल्ड यहाँ बना हुआ टेक ड्रीम स्टोर पर। अश्वा X2 पीसी कमाल का लग रहा है। प्रोसेसर AMD Ryzen 5500 प्रोसेसर, स्टॉक कूलर का यूज किया है। वी हैव यूज्ड द Gigabyte V550M DS3H मदरबोर्ड। साथ में हम लोगों ने 16 GB रैम लगाई है Corsair Vengeance LPX 3200 MHz वाली। साथ में 500 GB M.2 NVMe SSD Crucial P3 और साथ में ये देखिए 12 GB का GeForce RTX 3060 ग्राफिक्स कार्ड MSI Ventus और साथ में डीप कूल PK550D पावर सप्लाई। इन्हीं सभी के साथ Galaxy Revolution 01। अगर आप भी बनवाना चाहते हैं ऐसा शानदार लुकिंग पीसी, डोंट फॉरगेट टू कॉन्टैक्ट अस।